नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कफ आउट सिरप के बारे में। इस सिरप का क्या काम है, कैसे यूज करना है, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। फ्रेंड्स, पूरी जानकारी देंगे, कृपया वीडियो को पूरी देखें। तो फ्रेंड्स, कफ आउट सिरप जो कि 100 ml की पैकिंग में आता है और इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो फ्रेंड्स 60 रुपये इसकी मार्केट प्राइस है। और इसके कंपनी की बात करें तो ये हरिसन फार्मा के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही बेहतर कंपनी है। और आइए फ्रेंड जानते हैं इस सिरप के फ़ायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, इससे पहले बता दें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, कफ आउट सिरप ये खांसी और कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद सिरप है। गले में खराश, फेफड़ों में कफ का जमा होना, इन सब में ये बहुत ही लाभदायक होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये नाक से पानी बहना और सर्दी जुकाम में भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। आइए फ्रेंड्स जान लेते हैं इस सिरप के कंटेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें मुलेठी 300 mg, वसा 300 mg, तालिसपत्र 200 mg, लवंग 400 mg, बनस्पा 250 mg, सूंठ 250 mg, कटेरी 250 mg, बहेरा 200 mg, पीपली 250 mg, बाकुची 300 mg। तो इन सब चीज़ों से मिलकर ये बना होता है, जो कि बिल्कुल ही आयुर्वेदिक है और बहुत ही बेहतर परिणाम है इस सिरप का। और आइए फ्रेंड जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति इस सिरप को 10 ml दिन में 2 या 3 बार ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, खांसी और जुकाम के लिए ये सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है और फेफड़ों में जमे हुए कफ को बाहर निकालने में बहुत ही मददगार साबित होता है। तो फ्रेंड्स, ये सिरप आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है और आप इसे ले सकते हैं अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेनी चाहिए। और फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो ये आयुर्वेदिक सिरप है, इसके साइड इफ़ेक्ट तो बिल्कुल ही कम है, लेकिन किसी किसी को ओवरडोज हो जाने के कारण दस्त की समस्या हो सकती है। तो फ्रेंड्स, इस सिरप को ओवरडोज नहीं लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी कफ आउट सिरप के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।